जिसका नाम है पिकाचू। और ये एक बेसिक पोकेमोन कार्ड है जिसकी एचपी है 60 और ये है इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमोन जिसका नाम है पिकाचू। इसकी एबिलिटी है पिका डैश। और भाई अगर तुम लोगों को इसकी यूज करनी है एबिलिटी तो तुम लोगों को 2 स्टार वाले वो करने होंगे एनर्जी कार्ड यूज और एक इलेक्ट्रिक एनर्जी कार्ड यूज। और ये एक ऐसा पोकेमोन है जिसके बारे में सबको पता है। हाँ, सबको, जो पोकेमोन देखते नहीं है उनको भी पता होगा इस पोकेमोन के बारे में जिसका नाम है पिकाचू।